एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। होप करती हूँ कि आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं बनाने वाली हूँ डोमिनोज़ की चीज़ गार्लिक ब्रेड घर पे। तो चलिए देखते हैं उसकी रेसिपी। बहुत ही इजी, बहुत ही अच्छी रेसिपी है। तो चलिए देखते हैं। और हाँ, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर मैंने सबसे पहले ये गार्लिक ले लिया था। अब मैं इसको गैस पर थोड़ा सा जला लूँगी। उसके बाद थोड़ा स्मोकी फ्लेवर दे दूँगी इसको। उसमें मैं थोड़ा सा बटर डालकर बाउल में गार्लिक डाल दूँगी। उसके बाद धनिया डाल दूँगी, ऑरिगेनो एंड चिली फ्लेक्स दोनों डाल देंगे साथ में, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद आप ब्रेड की स्लाइस लेके उस पर अच्छे से उसको स्प्रेड कर दें। यहाँ पर देखिए मैं अच्छे से इसको स्प्रेड कर देती हूँ दोनों तरफ, और इसको बाद में हम अच्छे से क्रिस्पी करने के लिए सेक देंगे। और यहाँ पर ये मैंने एक ब्रेड जो ली है उसमें अच्छे से बटर लगाकर आप इसको कवर कर सकते हैं। इससे चाहे तो आप सिंगल भी बना सकते हैं, चाहे तो आप कवर करके बना सकते हैं। मैं कवर करके बनाने वाली हूँ। और अब इसमें भर भर के चीज़ डालने वाले हैं। तो इसमें यहाँ पर अपना चीज़ गार्लिक ब्रेड है, तो हमें चीज़ पर कंजूसी नहीं करनी है। तो यहाँ पर बटर की जो मैंने बटर लगा के रखे थे वो मैंने इसके ऊपर रख दिए हैं। अब इसको मैं एक पैन में बटर डाल के अच्छे से सेक लेंगे जब तक ये क्रिस्पी नहीं हो जाते। अच्छे से पहले इसको क्रिस्पी हो जाने देंगे एकदम ऐसे गोल्डन। अब इनको थोड़ा सा और सेक लेती हूँ। उसके बाद ये सीख चुके हैं। अब यहाँ पर देख लेते हैं बन के रेडी हो गए हमारे। और ये देखिए कितना चीज़ी फ्लेवर है, कितने अच्छे बने हैं। आपको ऐसे ज़रूर ट्राई करना है, और आपको मुझे कमेंट में ज़रूर बताना अगर आपने घर पर ट्राई करे हैं ये वाली रेसिपी। तो मुझे बताना आपको कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना, और बेल आइकन ज़रूर दबा देना ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले पता चले। तो यहाँ पर मेरी चीज़ गार्लिक ब्रेड बन के तैयार हो